नमस्कार, मैं हूं पल्लवी झा। आप देख रहे हैं संजीवनी, एक ऐसा शो जहां हर रोज होती है आपकी सेहत की बात डॉक्टर प्रताप चौहान के साथ। आज आपके लिए संजीवनी में कुछ खास है, और वो क्या है चलिए देखते हैं। अगर आप भी उनमें से हैं जो कई महीनों से या कई सालों से दवाइयाँ खा रहे हैं, लेकिन न रोग खत्म हो रहा है, न तकलीफ कम हो रही है और ना ही आराम मिल रहा है, तो घबराएं नहीं। 88 60 10 40 40 यानी 8860104040 पर फ़ोन करें और मुझसे अपनी सेहत की बात करें। आज संजीवनी में डॉक्टर चौहान सीधे उन कॉलर से बात करेंगे जो हर दिन सेहत के नंबर यानी 8860104040 पर फोन करते हैं और अपनी सेहत की बात करना चाहते हैं। आज संजीवनी का ये एपिसोड खास हमारे कॉलर्स को डेडिकेटेड है जो आयुर्वेद से जुड़ना चाहते हैं, सेहत का साथ पाना चाहते हैं। तो देर ना करें, सेहत के नंबर पर फौरन फोन करें, क्योंकि आज एक या दो नहीं बल्कि कई कॉलर्स कर पाएंगे अपनी सेहत की बात सीधे डॉक्टर चौहान से। बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर चौहान आपका। और सेहत के नंबर पे एक कॉल भी आ चुकी है जी। नीतीश है नोएडा से। नीतीश जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। सवाल करिए, क्या दिक्कत, क्या परेशानी हो रही है? नमस्कार जी। नमस्कार डॉक्टर साहब, जैसा कि मैं आपका टीवी प्रोग्राम वगैरह देखता हूँ, तो आप कहते हो सुबह अर्ली मॉर्निंग के गर्म पानी दो, उसके बाद फ्रेश होने जाओ। जी सर, मैं पानी पीता हूँ, फ्रेश होने जाता हूँ, पर देन उसके बाद ना मुझे तभी रियलाइज होता है कि पानी मेरे पेट में अभी भरा हुआ, मतलब भारीपन रहता है पानी पीने के बाद भी। अच्छा, तो पेट साफ होता है कि नहीं पानी पीने के बाद? डॉक्टर साहब, वैसे पूरी तरह तो होता नहीं है, मतलब थोड़ा सा गुंजाइश रहती है, कम हुआ है। ठीक है। देखिए, इसमें दो चीज़ आपको समझनी है। नंबर एक तो क्या है कि कई बार ज़्यादा क्वांटिटी में पानी पी लेते हैं हम। मैं इस बारे में पहले भी कई बार बता चुका हूँ कि आपको 1 गिलास पानी पीना है गुनगुना करके, और चाहे तो उसमें थोड़ा सा नींबू भी डाल लेते हैं कई बार। और ज़्यादा पानी पिएंगे तो फिर वो आपको भारीपन महसूस करेगा। और अगर पानी पीने से पूरा पेट साफ आपका नहीं हो रहा है तो थोड़ा रात को सोने से पहले जीवा की त्रिफला टैबलेट ले आइए। साफ टैबलेट भी बहुत अच्छी, 2 गोली ले लिया करो। इसकी आदत भी नहीं पड़ेगी, ना इसमें कोई किसी तरह का कोई नुकसान होगा, पेट अच्छी तरह से साफ हो जाएगा आपका। ये शुरू करिए। साथ में थोड़ा खाने पीने पर ध्यान अवश्य दें। भोजन में हरी सब्जियां या फाइबर युक्त कुछ ऐसे भोजन जो कि पेट अपने आप ही साफ करें, उनका सेवन अवश्य करना चाहिए। बहुत घबराने वाली कोई बात नहीं है। कोई समस्या फिर भी बनी रहे तो जीवा में अवश्य संपर्क करिए, हमारे डॉक्टर्स आपको और अच्छी तरह से कोई दूसरे उपचार भी बताएंगे। आज मौका है आपके पास सीधे डॉक्टर चौहान से अपनी सेहत की बात करने का, तो इस मौके को जाने ना दें और देश के जाने माने आयुर्वेदाचार्य डॉक्टर चौहान से सीधे 8860104040 पर कॉल करके बात करें। तो एक और कॉलर जुड़ गई हैं इस बीच, काजल हैं दिल्ली से। काजल, बहुत बहुत स्वागत है आपका। सवाल करिए। हेलो जी। नमस्कार जी। नमस्कार सर, मुझे ना बहुत लंबे समय से खांसी की समस्या है। 5-6 महीने हो गए हैं। मैंने टेस्ट भी करवाया, पर टेस्ट में ऐसे कुछ आई नहीं प्रॉब्लम। बट देखिए, टेस्ट में अगर नहीं आई है तो इसका मतलब ये नहीं कि रोग कोई बहुत गंभीर नहीं हो सकता। बहुत सारी ऐसे हमारे पास केसेस आते हैं, सारे टेस्ट नॉर्मल हैं। तो कहीं ना कहीं जो हम आयुर्वेद की जो हमारी जो बेसिक जो प्रिंसिपल्स हैं उसको अगर समझने की कोशिश करें तो हमारे लंग्स के अंदर कफ दोष होता है, और कफ दोष जब सूख जाता है अंदर तो फिर खांसी आती है लगातार, और कोई भी दवाई उसमें कई बार काम नहीं करती। जब तक उस कफ को पतला नहीं करेंगे हम तो बाहर नहीं निकलेगा वो। कभी कभार कफ जो है हमारे लंग्स की जो छोटी छोटी पॉकेट्स में जमा हो जाता है वो, उससे भी आपको खांसी भी आती है, सांस में भी तकलीफ होती है। आयुर्वेद में ऐसे रोगों का बहुत अच्छा उपचार जीवा में हम करते हैं। आपको मालूम है कि जीवा में जो भी इलाज किया जाता है वो रूट कॉज को समझ के तभी इलाज करते हैं। एक तो सिंपल फॉर्मूला आपको बता रहा हूँ, सौंठ, काली मिर्च, पिपली, 3 जो ये बेसिक चीज़ें आपकी रसोई में होती हैं, इनको बराबर मात्रा में चूर्ण रूप में मिक्स कर लीजिए, और आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच शाम को शहद में मिला के चाटना शुरू करिए। उससे आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा। खाने पीने में तली हुई चीज़ें, चिकनाई युक्त चीज़ें या बहुत ज़्यादा जो गरिष्ठ भोजन होता है, बलगम बनाने वाली चीज़ें, उनका सेवन बिल्कुल बंद कर दीजिए। और जीवा के डॉक्टर से तुरंत कांटेक्ट करिए ताकि अच्छी तरह से आपके रोग का परीक्षण करके उसका प्रॉपर उपचार हम कर सकें। हमारे साथ शादाब जुड़ गए हैं जयपुर से। शादाब, बहुत बहुत स्वागत। सवाल करिए। सर नमस्कार। नमस्कार जी। सर मैं सुबह उठता हूँ ना तो मेरी बॉडी में दर्द रहता है।
बॉडी में दर्द रहता है? काफी लंबे समय से। तो दर्द क्या केवल जोड़ों में होता है, हड्डियों में होता है, या पूरे शरीर में होता है? बैक पेन में। अच्छा, बैक में पेन होता है। देखिए, ये जो समस्याएं होती हैं आजकल, कई तरह की समस्याएं हैं। आप अगर इसको सिंपल भाषा में समझना चाहें तो कई बारी मैंने देखा है कि लैक ऑफ न्यूट्रिशन, प्रॉपर खाना हम नहीं खाते हैं तो हमारे शरीर में कई तरह की जो है डेफिशिएंसीज हो जाती हैं। दूसरा कारण बनता है लैक ऑफ एक्सरसाइज। ये मैं बहुत सरल आपको जो है बता रहा हूँ। और लैक ऑफ एक्सरसाइज के साथ साथ हम उसमें जोड़ दें जो पोस्चर की प्रॉब्लम है। अगर हम कंप्यूटर पर काम कर रहे हैं, मोबाइल का प्रयोग कर रहे हैं, जो बैक हमारी आगे झुकी हुई है, तो उससे स्टिफनेस आती है। और तीसरा चीज़ जो बहुत कॉमन मैंने देखा है वो पेट की खराबी। बहुत सारे लोगों को मोशन क्लियर नहीं होता है, पेट में अपच, गैस, ये सब चीज़ें रहती हैं, उसके कारण भी कमर में दर्द होता है। आपको मैं विस्तार से इसलिए समझाता हूँ कि बहुत सारे हमारे दर्शक शायद इसी रोग से पीड़ित होंगे, तो उनको भी समझ आएगा। लेकिन उपचार के लिए मैं बार बार आपको एक ही चीज़ बताता हूँ, वो है हमारा सेहत का नंबर। उस पर डायल करें, डॉक्टर से बातचीत करें। बिल्कुल हर चीज़ को जो है सीरियसली लेना चाहिए, लाइटली ना लें। हमारी क्लिनिक्स हैं, जयपुर में भी क्लिनिक है, वहाँ पर्सनली जा कर के दिखा सकते हैं। और जोड़ों के लिए एक स्पेशल प्रोटोकॉल है हमारा, जॉइंट ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल, JTP उसको बोलते हैं। आजकल जीवा में हमने हर रोग के प्रोटोकॉल हैं। लिवर का प्रोटोकॉल अलग है, किडनी का अलग है, हार्ट का अलग है, जोड़ों का अलग है, स्किन डिजीज़ का अलग है। तो जब भी आप जीवा में कॉल करें या विज़िट करें तो डॉक्टर को ये चीज़ याद दिला दीजिए कि हमें प्रोटोकॉल चाहिए। प्रोटोकॉल के तहत आपका जो इलाज होगा वो बहुत बढ़िया होता है। उसमें 3-4 एक्सपर्ट आपके साथ जुड़ जाते हैं। घबराना नहीं है, और प्रोटोकॉल के माध्यम से आप जीवा से जुड़ जाइए और अपना उपचार कराइए आयुर्वेदिक तरीके से। अब हमारे साथ जुड़ गई हैं प्रिया सूरत से। प्रिया, बहुत बहुत स्वागत, सवाल करिए। नमस्कार सर। हाँ नमस्कार जी, नमस्कार। कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ सर। बताइए क्या पूछना है? सर मेरे को ना पेट में बहुत दर्द होता है रोज, मतलब मैं क्लियर होते हुए वॉशरूम जाती हूँ, बट मेरे बहुत दर्द होता है। कुछ भी देखिए, पेट में दर्द होता है और आप कह रहे हैं बहुत दर्द होता है, तो थोड़ा ये शब्द आपने प्रयोग किया, इसका मतलब वो सिंपल चीज़ नहीं है। आम दर्द कई बार हो जाता है, लेकिन बहुत दर्द का प्रयोग आपने किया है, बहुत शब्द, यानी कि थोड़ा सीरियस है मामला। और आप जो है इससे परेशान हैं, डेफिनेटली आपने कुछ इलाज भी किया होगा। लेकिन इलाज के नाम पर लोग आम तौर पर क्या करते हैं, कोई दर्द की गोली ले लेते हैं, कभी कभार कोई घरेलू नुस्खा, अजवाइन का पानी पी लिया, कुछ कर लिया। लेकिन अगर रोग आपका ठीक नहीं हो रहा तो चिंता का विषय ये है कि कहीं ना कहीं उसका जो जड़ है वहाँ तक अभी पहुँच नहीं पाए हैं आप, नहीं तो ठीक हो जाता रोग। और पेट दर्द के बहुत सारे कारण हैं। आयुर्वेद में तो कितने तरह के पेट दर्द लिखे हैं, और कई तरह के दर्द तो हमारे जो है कब्ज़ के कारण, गैस के कारण, एसिडिटी के कारण होते हैं, अपच के कारण होते हैं, आम के कारण होते हैं। इसके अलावा अगर पेट में आपको जो है वर्म्स हैं, कीड़े हैं, उसके कारण भी पेट दर्द होता है। कभी कभार हमारे जो ऑर्गन्स हैं, स्प्लीन है, लिवर है, आंतें हैं, इनमें कोई ज़ख्म हो जाए, इन्फ्लेमेशन हो जाए, उससे भी पेट दर्द होता है। बहुत सारे रीजन्स हैं, और आपका कौन सा रीजन है वो समझना ज़रूरी है। तो बार बार हम एक ही बात कहेंगे आपसे कि थोड़ा आयुर्वेद में जुड़ें, हमारे डॉक्टर से जुड़ें। ऐसे जनरली पेट के लिए कई चीज़ें मैं बताता रहता हूँ। डाइजेस्टॉल आपको रखना चाहिए। हमारा लवण भास्कर चूर्ण बहुत अच्छा है पाचन के लिए, पेट दर्द के लिए। किसी को एसिडिटी वगैरह हो तो अम्ल पित्तांतक चूर्ण बहुत अच्छा है। पेट साफ नहीं होता है तो मुक्ति चूर्ण बहुत अच्छा है। ये चीज़ें तो आप घर में रख सकते हैं, लेकिन जब रोग आपका जो है थोड़ा पुराना हो गया, ठीक नहीं हो रहा है, कोशिश आपने काफ़ी कर ली, तो फिर एक कंसल्टेशन बनती है। और कंसल्टेशन हमारे यहाँ जो आप फ़ोन के माध्यम से भी कर सकते हैं, वीडियो से भी कर सकते हैं, फिजिकली भी हमारे यहाँ क्लिनिक में जा सकते हैं। हेमलता दिल्ली से जुड़ गई हैं हमारे साथ। हेमलता जी, बहुत बहुत स्वागत है, सवाल करिए। जी, सवाल ये पूछना था कि मैं 28 ईयर की हूँ और अभी मुझे क्या कहते हैं, मैंने अल्ट्रासाउंड वगैरह और अपना टेस्ट वगैरह करवाया, जिसमें मुझे ओवरी सिस्ट बताया गया है, और इसके लिए मुझे डॉक्टर ने ऑपरेशन के लिए कहा है। तो आयुर्वेद में कुछ ऐसा हो सकता है कि बिना ऑपरेशन के ये प्रॉब्लम ठीक हो सकती हो? बिल्कुल, डेफिनेटली हो सकता है। और ओवेरियन सिस्ट जो PCOD जिसको आजकल बोल देते हैं, इसमें तो बहुत सारे केसेस जीवा में हम ठीक करते हैं, और दुनिया भर के पेशेंट आते हैं। आज तो विदेशों से बहुत पेशेंट आ रहे हैं, क्योंकि जीवा का इसमें नाम हो गया है PCOD को ठीक करने के लिए। घबराना नहीं है, हमारी एक पूरी टीम है
गायनेकोलॉजिस्ट हैं, आयुर्वेदिक गायनेकोलॉजिस्ट, आयुर्वेद के माध्यम से आपके रोग के रूट कॉज को समझती है। और सबसे अच्छा रहेगा, मैं आपको आपके माध्यम से सभी दर्शकों को बता रहा हूँ, अगर पीसीओडी आपको है तो एक बारी आप जो है चाहे हमारी क्लिनिक्स के माध्यम से चाहे जीवाग्राम में आके पंचकर्म अवश्य कराइए। और मेजॉरिटी ऑफ द जो फीमेल्स में ये प्रॉब्लम मैंने देखी है उसका शुरुआत मोस्टली इमोशनल ट्रॉमेटिक एक्सपीरियंस से होता है। तो मानसिक तनाव के लिए हमारे माइंड वेलबींग कोचेज हैं, योगाचार्य है, हमारे न्यूट्रिशनिस्ट हैं, हमारे डॉक्टर्स हैं। तो आप फ़ोन करिए जीवा में और उनसे बोलिए कि हम मुझे प्रोटोकॉल में एनरोल कर लीजिए। तो प्रोटोकॉल के तहत पूरी टीम आपके साथ काम करती है। बिल्कुल घबराना नहीं है, चिंता नहीं करना है। बहुत आप अभी यंग हैं और आपका रोग अवश्य ठीक होगा, कोई चिंता की बात नहीं। हमें पता है आप सेहत के नंबर 8860104040 पर कॉल कर रहे हैं, लेकिन वक्त एक छोटे से ब्रेक का है। ब्रेक के बाद आपका इंतजार खत्म करेंगे और डॉक्टर चौहान सीधे आपकी सेहत से जुड़े सवालों के जवाब देंगे। आप देख रहे हैं संजीवनी। आज सेहत का नंबर 8860104040 आप मिलाएंगे तो सीधे डॉक्टर चौहान से अपनी सेहत की बात कर पाएंगे। तो देर ना करें और सेहत के नंबर पर फौरन फोन करें। सेहत का नंबर हमारी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहा है। चलिए एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, जानते हैं वो डॉक्टर चौहान से क्या जानना चाहते हैं। जी हाँ, जिस तरीके से कॉलर्स की बौछार इस वक्त है, इसी बीच एक और कॉलर जुड़ गई हैं, आलिया हैं फिरोजाबाद से। आइए सीधे उनका रुख करते हैं। आलिया, बहुत बहुत स्वागत है। सवाल करिए, दिक्कत परेशानी किस तरीके की हो रही है, डॉक्टर चौहान मौजूद है जवाब देने के लिए। हेलो जी नमस्कार। नमस्कार सर, मेरे को ना कोई चीज याद करने में ना दिक्कत होती है, याद होती है और मैं जल्दी भूल जाती हूँ। अच्छा, ये कब से चल रही है प्रॉब्लम ऐसी? अभी 1 हफ्ता हो गया है। अच्छा, वैसे कोई मानसिक तनाव, कोई टेंशन या कुछ इस तरह का तो नहीं चल रहा है कोई पर्सनल लाइफ में? सर दर्द होता है बहुत ज्यादा। हाँ, देखिए कारण जो है ना, हमारी कंसंट्रेशन पावर हो, मेमोरी पावर हो, चाहे सोचने की शक्ति हो, ये हमारी जो हम आम भाषा में मेधा शक्ति इसको कहते हैं, हमारी प्रज्ञा बुद्धि इसको कहते हैं। लेकिन इसमें जब भी कोई कमजोरी आएगी 2 मेन कारण होते हैं उसे। एक आपका खान पान है, अगर आप बहुत ज़्यादा तामसिक भोजन करते हैं, राजसिक भोजन करते हैं, उससे भी आपका जो मन वो दूषित होता है, यानी कि ब्रेन के फंक्शंस आपके वीक होते हैं। दूसरा कारण इसमें डेफिनेटली बनता है कि अगर मानसिक लेवल पर आप बहुत प्रसन्न नहीं हैं, चिंता है, कोई तनाव है या कोई और कुछ चल रहा है उसके अंदर, तो फिर भी जो है कई बार फियर होता है, डर होता है किसी चीज़ का, तो वो चीज़ें भी जो हैं आपके ब्रेन फंक्शंस को वीक करती हैं। घबराना नहीं है। जीवा की मेमोरी का टैबलेट, अभी क्योंकि 7 ही दिन हुए, मेमोरी का टैबलेट, मेमोरी का सिरप, बच्चे भी लेते हैं इसको, स्कूल के बच्चों के लिए भी बहुत इसका प्रयोग करते हैं। अच्छा टॉनिक है ब्रेन के लिए। और ज़्यादा तनाव हो तो स्ट्रेस फ्री टैबलेट। नींद भी अच्छी आनी चाहिए, अगर नींद अच्छी नहीं आ रही है तो स्लीप वेल टैबलेट। ये चीज़ें मैं जो बता रहा हूँ ये कोई भी ले सकता है। ये चीज़ें बड़ी सिंपल और बिल्कुल ही एक तरह से नेचुरल फॉर्मुलेशंस हैं हमारे, जिनको आप ले सकते हैं बिना किसी डर के, बिना किसी घबराहट के। लेकिन जब कोई रोग आगे बढ़ जाता है, जब आपको लगता है कि अब तो ये थोड़ा सा इसमें डॉक्टर की इंटरवेंशन चाहिए, तो फिर तो हमारे डॉक्टर्स हैं। हमारे जो जीवा में हमने आपको जो प्लेटफॉर्म दिया है, चाहे वो यूट्यूब का चैनल है हमारा जीवा आयुर्वेदा का, चाहे फेसबुक का है, चाहे वो इंस्टाग्राम है, किसी भी माध्यम से आप हमसे जुड़ सकते हैं। टीवी शो से तो आप डायरेक्टली जुड़ते ही हैं। तो हमारे चैनल्स कई हैं, लेकिन अल्टीमेटली हमारा पर्पज़ इतना ही है कि आप सभी लोग स्वस्थ रहें आयुर्वेद के माध्यम से। और अब हमारे साथ जुड़ गई हैं पल्लवी फरीदाबाद से। जी आइए उनका रुख कर लेते हैं। पल्लवी, बहुत बहुत स्वागत है, सवाल करिए। जी सर नमस्कार। नमस्कार जी। जी सर, एक्चुअली ना मुझे दिक्कत है सर, मैं खाती हूँ ना तो मुझे डाइजेस्ट नहीं होता। देखिए, डाइजेस्ट नहीं होता है तो सीधी सी बात है, आपकी जो पाचक अग्नि है वो कमज़ोर है। इसमें कोई बड़ी बात नहीं। ऐसे तो हमारे यहाँ, जैसे मैं बार बार बताता हूँ, डाइजेस्ट्रॉल बहुत अच्छा है। आप तो फरीदाबाद में रहते हैं, फरीदाबाद में तो हमारा मेन सेंटर है, जीवाग्राम है, हमारी क्लिनिक्स हैं, हेड ऑफिस सारा फरीदाबाद में ही है। तो एक बार वहाँ जा कर के मिल लीजिए। दूसरा जो है, खाने पीने में ध्यान रखना है। आजकल क्या हो गया है, एक प्रचलन चल गया है कि हम दिन भर कुछ ना कुछ खाते रहते हैं। अब तो कई लोग व्हाट्सएप पर यही ज्ञान बांट रहे हैं कि आपको हर 2 घंटे में खाना चाहिए, कोई कह रहा है हर 3 घंटे में खाना चाहिए। ऐसा नहीं है। जब तक पिछला आपका भोजन ना पच जाए, जिसमें कम से कम 4-5 घंटे आराम से लग जाते हैं,
उससे पहले मत खाइए, फिर देखो आपको पाचन भी होगा, भूख भी अच्छी लगेगी और आपको जो है किसी तरह की समस्या नहीं होगी। छोटे छोटे से नियम हैं। खाना खाते समय जो है शांत मन से खाना खाइए, टीवी मत देखिए, मोबाइल पर बात मत करिए। खाना खाते समय बहुत सारे एक ही समय पर बहुत सारी चीज़ों का सेवन मत करिए, विरुद्ध आहार हो जाता है। थोड़ा सा नियमित रूप से एक्सरसाइज करिए। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपके पेट को ठीक करेंगी। और बहुत ज़्यादा कोई प्रॉब्लम हो रही है तो एक बार डॉक्टर से मिल लीजिए, कोई बड़ी बात नहीं है, घबराना नहीं है। पेट के रोगों में तो मास्टरी है जीवा की। कोई भी रोग हो आपका, पेट का पुराना हो, बहुत ज़्यादा जो है डॉक्टर ने कहा है कि IBS है, कोलाइटिस है, अल्सरेटिव कोलाइटिस है और पता नहीं कितने कितने भयंकर नाम लेकर के लोग आते हैं, लेकिन पेट के रोग हमारे यहाँ जीवा में तो बहुत जल्दी ठीक होते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ पूरी रिसर्च टीम लगती है और बड़े डॉक्टर्स की एक टीम है जो रिसर्च करके प्रोटोकॉल बना करके फिर प्रोटोकॉल के माध्यम से आपका पूरा इलाज होता है हमारे। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर चौहान, आपने इतनी सारी महत्वपूर्ण बातें बताई हैं और समझाई हैं, तो उम्मीद हम यही करते हैं कि हमारे दर्शकों को इसका सीधा सीधा लाभ मिलेगा। जी, सेहत बनानी है तो सेहत का नंबर मिलाएं और अपनी कॉल रजिस्टर कराएं। जीवा सेहत का नंबर है 8860104040। अगर सेहत से जुड़े आपके सवाल हैं तो ईमेल करें। जीवा की ईमेल आईडी है info@jiva.com। आप फेसबुक के जरिए भी जीवा से जुड़ सकते हैं। जीवा की फेसबुक आईडी है www.facebook.com/जीवा आयुर्वेदा और यूट्यूब पर जीवा शोज देखना बिल्कुल ना भूलें। और आज ही जीवा का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें जो है www.youtube.com/जीवा आयुर्वेदा। सेहतमंद रहने के लिए आयुर्वेद से जुड़ना, अच्छा खाना, अच्छा सोचना और हर रोज संजीवनी देखना बेहद जरूरी है। कल फिर होगी सेहत की बात डॉक्टर चौहान के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।